हेलो एवरीवन, कैसा है आप लोग। तो देखिए, व्हाई इज साइक्लोन मिचोंग हेडेड टू आंध्र कोस्ट एज एन अनयूजुअल स्टॉर्म। तो ये अनयूजुअल स्टॉर्म क्यों बोल रहे हैं, जब ये आंध्र प्रदेश कोस्ट के पास, ये रहा आपका आंध्र प्रदेश। तो आप देखिए, ये एरिया आपका आंध्र प्रदेश है, ये आपका तमिलनाडु है। तो यहाँ से ओरिजिनेट होके ये ऐसा है, ठीक है। ये तो आपका आंध्र प्रदेश के कोस्ट पर आया है, तो इसको अनयूजुअल क्यों बोल रहे हैं। साइक्लोन इंपॉर्टेंट हो जाता है, पता होना चाहिए ट्रॉपिकल टेम्परेट साइक्लोन में क्या डिफरेंस है। मिचोंग क्रॉस द आंध्र प्रदेश कोस्ट इन बबतला डिस्ट्रिक्ट बिटवीन दीज ऑफ नेल्लोर एंड द मछलीपट्टनम इन द फोरनून ऑफ ट्यूजडे। मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट IMD सेड मंडे इवनिंग, which was centered around 80 kilometers southeast of Nellore. Southeast of Nellore and 20 kilometers north northeast of Chennai at 5:30 on Monday and moving northwards along the Andhra coast has brought heavy rain to most of Tamil Nadu parts of Andhra Pradesh एंड सदर्न उड़ीसा। तो अब देखिए, उड़ीसा के साउथ में है, तो यहाँ बारिश हुई है, यहाँ बारिश हुई है, यहाँ बारिश हुई है, और यहाँ तो मतलब क्या हाल है पूछो ही मत आप। एन अनयूजुअल साइक्लोन, इसको अनयूजुअल क्यों बोला जा रहा है। ड्यू टू अनफेवरेबल ओशन कंडीशन स्टॉर्म दैट डेवलप ओवर द नॉर्थ इंडियन ओशन इन डिसम्बर डोंट यूजली अटेन डिस्ट्रक्टिव इंटेंसिटीज। हाई इंटेंसिटी साइक्लोन High speed and bringing heavy winds spread rain such as Mechong are not at this time of the year. तो unfavorable ocean condition क्या हो बताइए। हमें पता है temperate और tropical में difference क्या होना चाहिए, पर tropical cyclone का एक basic चीज हमें पता है, temperature high होना चाहिए, तो temperature मिलना चाहिए। तो ये चीज the IMD had initially predicted that the Mechong would remain in a tropical cyclone wind speed 62 km per hour to 87 km per hour until it crossed this coast on Sunday. However, the IMD upgraded it to the intensity of severe storm. तो इसको सीवियर स्टॉर्म बोला गया जा रहा है। विंड स्पीड ऑफ 88 किलोमीटर पर आवर टू 166 किलोमीटर पर आवर। सच इंटेंसिफिकेशन ऑफ अ डिसंबर साइक्लोन इज यूनिक। तो दिसंबर में ऐसा इंटेंसिफाइड साइक्लोन आना यूनिक है। द आईएमडी द अबव नॉर्मल वैल्यू ऑफ द हीट इंडेक्स of the southern Pradesh coast led to a strengthening of Mechong, IMD official said. Indian tropical storm kya hai? Climatologically, about 5 cyclones develop in North Indian Ocean Basin comprising the Bay of Bengal and the Arabian every year. Of this, an average of 4 cyclones develop over Bay of Bengal and other over the Arabian Sea. However, Arabian Sea storm often reach higher intensities and carry the potential to cause widespread damage. The North Indian Ocean Basin is most prone to cyclone development during the pre-monsoon and post-monsoon months. Due to favorable ocean condition, cyclone that form in May and November usually reach higher intensities than storm that form at other times. So, favorable के वजह से मई से नवंबर के बीच में जो storm आते हैं वो higher intensities होते हैं और ऐसे नहीं होती है। तो नॉर्थ इंडिया जो है मोस्टली प्रोन टू साइक्लोन प्री मानसून में, अप्रैल से जून में, पोस्ट मानसून में नॉर्थ इंडिया में साइक्लोन बनने की कंडीशंस नहीं रहते। स्टॉर्म इंटेंसिफिकेशन, ट्रॉपिकल साइक्लोन आर फ्यूल्ड बाय हीट इन एडिशन टू अदर फैक्टर। तो यहाँ पे मैंने ओशन हीट के ऊपर आपको बात बताई, टेम्परेचर आई ओशन टेम्परेचर ऑफ 26 डिग्री सेल्सियस और मोर prevailing in the between 50 meter and 100 meter are conducive for cyclonesis cyclone banne ke liye, which refer to the process that leads to of strengthening of a cyclone. To iske wajah se strength milti hai cyclone ko. Warm ocean contributes to a cyclone rapid intensification while at sea. To jab tak pani mein ocean mein rahega yahan pe garam pani intensify hote rahega. An oceanographic parameter called it tropical cyclone heat potential TCHP is considered an important factor in cyclone genesis, intensification and propagation. So,
TCHP हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। द इंटेंसिफिकेशन प्रोसेस इज हाईली एंड इज ऑल्सो इन्फ्लुएंस्ड बाय कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ वेरियस फेवरेबल एटमोस्फेरिक कंडीशन बाउंड्री लेयर्स द फ्लूड लेयर एडजेसेंट टू द बाउंड्री सर्फेस शियर चेंजेस इन द विंड डायरेक्शन एंड द स्पीड ओवर अ वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कन्वेंशन ट्रांसफर ऑफ हीट विद इन अ फ्लूड इन रोटेटिंग फ्लूड अपर ओशन एंड एयर सी इंटरेक्शन वॉट आफ्टर लैंडफॉल IMD has warmed off very heavy to extremely heavy rain. तो यहाँ पे बताया गया है कि heavy से और extremely heavy rainfall आ सकता है 150 nanometer to 200 nanometer and above. Over the Godavari, Krishna, Baptala, Guntur, Srikakulam, Palnudu, Dr. B.R. Ambedkar, Konasima, Yanam, Kakinada, अनाकपनम ये सारे जगह पर जो आंध्र प्रदेश के कुरनूल वाईएसआर डिस्ट्रिक्ट आप देखिए हेवी से वेरी हेवी रेनफॉल होगा. इट इज़ एक्सपेक्टेड टू कॉज क्रॉप डैमेज. तो क्रॉप डैमेज होगा. पैडी पाइनएप्पल एंड अदर क्रॉप्स दैट आर नियरिंग हार्वेस्ट कुड बी हिट बाय एक्सट्रीमली हेवी रेन ओवर 200 mm इन 24 आवर ड्यूरिंग द नेक्स्ट 2 डेज. तो ये सारी चीज़ों के दाम बढ़ेंगे. Storm surges and tidal waves to 1.5 meter and are predicted as a cyclone near the coast. Wind with speeds of 90-100 km per hour gusting to 110 per hour are expected during landfall. तो मतलब यहाँ land पे आएगा तो ये wind की speed हो सकती है. The IMD has warned of likely inundation in a low-lying area of Yanam coastal areas and Karaikal. तो अब एग्जाम पॉइंट इसमें हमारे लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है देखिए. सबसे पहले ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है, ठीक है, ट्रॉपिकल साइक्लोन और इसका नाम है मिचोम, ठीक है. ये अनयूजुअल क्यों है? तो यहाँ पे बताया गया है अनयूजुअल इसलिए क्योंकि अनफेवरेबल कंडीशंस ऐसे दिसंबर के टाइम में दिसंबर में अनफेवरेबल है कंडीशन और साइक्लोन इंटेंसिफिकेशन. फिर भी स्टिल ऐसा हो रहा है, स्टिल हैपनिंग, ठीक है. ये हाई स्पीड हैवी विंड स्पीड और सारी चीज़ें इस टाइम पे नहीं होती हैं. तो इसको अभी भी ट्रॉपिकल बोला जा रहा है और पहली बात तो इसको सीवियर स्ट्रॉम में नाम रख दिया गया. पहली बात अब मिचोम को ट्रॉपिकल साइक्लोन, सीवियर स्ट्रॉम रख दिया. ट्रॉपिकल साइक्लोन क्योंकि 60 to 86 और ये क्योंकि 88 to 166 किलोमीटर पर आवर स्पीड होगी. दिस साइक्लोन यूनिक क्यों? हीट इंडेक्स ऑफ सदर्न आंध्रा जो इंडेक्स है सदर्न आंध्रा का वो इसके स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाता है, इसलिए ये है. तो आप देखिए 5 साइक्लोन जो है डेवलप हुए इंडियन ओशन में जिसमें बे ऑफ अरेबियन सी है हर साल. 4 साइक्लोन जो है बे ऑफ बंगाल में, ठीक है, एंड 1 ओवर अरेबियन सी हर साल एवरी ईयर. ये डेटा इंपॉर्टेंट हो जाता है. आप देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ एवरी ईयर 5 साइक्लोन होते हैं. 5 साइक्लोन इसमें से जो 1 है वो अरेबियन सी है और जो 4 है वो बे ऑफ बंगाल होता है, ठीक है. और रीच अरेबियन ऑफन रीच हायर इंटेंसिफाइड कैरी ये ज़्यादा इंटेंसिफाइड हो जाता है, ठीक है. अरेबियन सी वाला जो इस तरफ से आता है इधर बंगाल हो गया, इधर अरेबियन सी हो गया. तो जो नॉर्थ इंडिया का ओशन वाला है वो सबसे प्रोन रहता है कब? अप्रैल से जून में, प्री मॉनसून सबसे ज़्यादा प्रोन रहता है आपका नॉर्थ इंडिया, ठीक है. पोस्ट मॉनसून जो है आपका
इतना स्ट्रांग नहीं रहता है, इंटेंसिफिकेशन नहीं रहती है। आप बताइए ये प्री मानसून वाला टाइम, प्री मानसून मतलब मानसून के पहले, बरसात के पहले, मई जून ये वाला हिसाब, और जून जुलाई में बारिश स्टार्ट हो जाती है, तो पोस्ट मानसून तो सितंबर अक्टूबर नवंबर ये वाला बात का, अगस्त सितंबर बारिश होती है उसके बाद का टाइम, तो इतनी स्ट्रांग नहीं रहते। अभी कौन सा टाइम चल रहा है, पोस्ट मानसून है कि प्री मानसून है? अभी आपका दिसंबर तो ये है, तो आपका पोस्ट मानसून। पर आप देखिए कि इसमें भी बहुत इंटेंस आया है ट्रॉपिकल साइक्लोन, हाँ इसीलिए इसको यूनिक बोला जा रहा है, बस यही रीजन है। क्यों होता है हायर इंटेंसिटीज देन स्टॉर्म फॉर्म एट अदर टाइम्स, मई से नवंबर में जो होता है, क्योंकि उसका ओशनिक कंडीशन उनको वैसा मिलता है, ओशन की हीट चाहिए रहती है कम से कम 26 डिग्री सेल्सियस मिनिमम, ये रिक्वायरमेंट होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए, ठीक है, साइक्लो साइक्लोजेनेसिस के लिए, साइक्लोन जब बनता है, साइक्लोजेनेसिस मतलब ओरिजिन बनने के लिए साइक्लोन को ये चाहिए। इंटेंसिफिकेशन एट सी होता है, अब देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन पोटेंशियल है TCHP, ये इम्पोर्टेंट चीज है, इंटेंसिफिकेशन प्रोटोजेनेसिस साइक्लोजेनेसिस इन सब में ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका। तो आप देखिए बाउंड्री पे आता है ये सारी चीजें, ठीक है, लैंडफॉल इसका क्या, रोजबी वेव्स हमें इम्पोर्टेंट लग रहा है, ठीक है, कन्वेंशन वर्टिकल हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस, और ये इन्फ्लुएंस करती हैं चीज़ें उसके स्पीड को, और ये जगह जहाँ पे कहाँ कहाँ पे डैमेज हो सकता है वही सब बताया जा रहा है, IMD ने जो भी कंडीशंस दिए वो सारी चीज़ें, पर हमारे लिए बस यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसमें से। यूनिक क्यों है और कौन कौन से कंडीशन इंपॉर्टेंट रहते हैं, ईयर इंडिया में कितने आते हैं, ये इंडिया है तो एक साल में यहाँ से 4 साइक्लोन आएगा, यहाँ से 1 साइक्लोन आएगा, इस टाइम पे जो आएगा वो इंटेंसिफाइड रहेगा, ये इंटेंसिफाइड रहता है, ये अरेबियन सी है, ये बे ऑफ बंगाल है, और